माननीय अरविंद केजरीवाल जी। मित्रों, सात वर्ष थया दिल्ली में सरकार आवी छे, मान्य सात वर्ष छे, मात्र सात वर्ष में कोई खानगी शाळा ना संचालक नी ताकत नथी के सात वर्ष में फी वधारो करी शक्या होय। अने अहींया 27 वर्ष थया, 27 वर्ष में एक तो सरकारी शाळा सारी न रही, अने सरकारी शाळा में मजबूरी उठावीने खानगी शाळा में बाळकोने आपणे भणावी रह्या छीए। हवे खानगी शाळा में तमे विचार करजो, आ वखते तो तमे अने मैं फी भरी दीधी। मुश्केली त्यां थाय छे मित्रों के खानगी शाळा में दर वर्षे 10-15% बेफामपणे फी वधारो थाय छे। अरविंद केजरीवाल जी सात वर्ष पहला सरकार जारे दिल्ली में रची त्यारे एमणे दरेक शाळा नो ऑडिट कराव्यू, अने हिंदुस्तान में एक एवा मुख्यमंत्री छे के खानगी शाळा नी फी जे वधारे लूटी थी ए विद्यार्थियों ने वालियों ने परत करावडावी। मित्रों, आपणे कोई पण पक्ष में मानता होईए, हमणा भाजप मोकलाई गयू छे, અને ભાજપ વાળાઓ કાન ખોલીને સાંભળી લે કે તમે જે ખાનગી શાળાઓ શરૂ કરીને લૂંટ ચલાવી છે એ તમને ઓકાવીશું અને શાળામાંથી ફી પાછી અપાવીશું વિદ્યાર્થીઓ। મિત્રો, સંસ્કારી નગરી વડોદરા છે। આજે મારે દુઃખ સાથે કહેવું પડે છે કે વડોદરાની સંસ્કૃતિને ભાજપે કારો ધપો લગાડ્યો છે। આજે કેટલાક ભાજપના બુચુશિયાઓએ 13-13 હોલ અરવિંદ કેજરીવાલજી અહીંયા આવી અને તમારા બાળકની શિક્ષણ ફી અને સારું શિક્ષણ ન આપે એટલે ભાજપે આખો ષડયંત્ર રચ્યો અને 13-13 હોલ કેન્સલ કરાવ્યા। ભાજપ વાળાને કેવું છે કે નાની યાદ આવી ગઈ ને, અને હજી તો આ ટ્રેલર છે, પિક્ચર અભે પિક્ચર અભે, કાન ખોલીને સાંભળી લે, હું ઘૂટી ગઈ। તમે વિચાર કરો, વડોદરા એરપોર્ટ ઉપર 40 ભાડે તું મોકલી દીધા, જાઓ। તમે એમ સમજો છો કે કોઈ ઘાસ કાપવા ગુજરાતની જનતા તમને બેસાડી છે, આ કરવા માટે ગુજરાતની જનતા બેસાડી છે? તમારા બાપુજીમાં તાકાત હોય તો શિક્ષણમાં જી 5 વર્ષમાં ફી વધારો કર્યો છે, પાછો ખેંચો। મુદ્દાની રાજનીતિ નહીં કરી શકે, પણ મિત્રો મારે આપને કહેવું છે, એક એક ઘરે પહોંચવાનું છે, આપણે એક એક લોકોને કહેવાનું છે કે જો સરકારી શાળા સારી કરવી છે થઈ જશે, અને હિન્દુસ્તાનમાં કોઈ એક નેતાને લોકનેતાને આવડતું તો માનની અરવિંદ કેજરીવાલજી છે। તમારો બાળક સારું ભણશે તો જ એનો વિકાસ થશે। હું ગઈ 2 દિવસ પહેલા હું જોઈ રહ્યો હતો મિત્રો, એક ઓટો ચાલકનો દીકરો આઈઆઈટીમાં એડમિશન લે છે દિલ્હીમાં, અને ભાજપવાળા અહીંયા પોતાના દીકરાને વિદેશમાં મોકલે, સરકારી શાળામાં શિક્ષણ ન રહેવા દઈએ, અને ઉપરથી એવું કહે કે કેજરીવાલજી તમે અહીંયા ન આવો, હાથ તમારી હું ઘૂડી ગઈ છે મને ખબર છે। પણ મિત્રો, આ વખતે એક થઈ જવાનું છે, દરેક વાલીએ સોગંદ ખાવાના છે, અને ગેરંટી આપીએ છીએ કોઈ શિક્ષણ ચાલક સંચાલકની તાકાત નથી કે તમને પૂછ્યા વિના ફી વધારી શકે। અને મોટા ભાગની ખાનગી શાળાઓ છે કોની કોની છે? જ્યાદાતર સર યહાં પે જો પ્રાઇવેટ સ્કૂલે હૈ સબ ભાજપા વાલો કી, ઓર ઇસલીએ યે ડર ગયે હૈ। 2-3 દિન સે મુજે મેસેજ મિલા હૈ, ભાજપા વાલે ખાના નહીં ખા પા રહે,
आप यहां आने वाले थे और पता चला कि पेरेंट्स को मिलने वाले हो, तब से वो कैलकुलेशन लगा रहे हैं कि अपने में कितना लॉस होगा। जो जिस तरह से उन्होंने फीस में लूट मचा रखी है, और इसलिए 13 होल कैंसल करवाए। हूँ आ होल ना मालिक ने लाख लाख अभिनंदन आपू छू, कोई ना बाप नी ताकत नथी। आ गुजरात नी संस्कृति छे, लुखागिरी गुजरात नी संस्कृति नथी, गुंडागिरी गुजरात नी संस्कृति नथी, खोटा नाराओ लगाड़वा गुजरात नी संस्कृति नथी। तमारा बाप मा ताकत होय तो 300 यूनिट वीजळी फ्री करीने आपो। हालो हिसाब અને લડાઈ મુદ્દાની હોવી જોઈએ કે ના હોવી જોઈએ? હોવી જોઈએ કે ના હોવી જોઈએ? તો મિત્રો, વધારે સમય ન લેતા મારી આપ સૌને રિક્વેસ્ટ છે, ભાજપવાળા અરવિંદજીને, મને, ગોપાલભાઈને ખૂબ ગાળો ભાંડશે, પણ કોઈએ ભ્રમિત થવાનું નથી। જેટલી ગાળો ભાંડે એનો જવાબ મતદાનથી તમારે આપવાનો છે। બોલો, આપશો કે નહીં? આપશો કે નહીં? હાથ ઊંચો કરીને મને કહો એટલે મને ખબર પડે। બોલો, ભારત માતા કી જય! ઇન્કલાબ! ધન્યવાદ ઈશુદાનભાઈ, બરોબર છે। હવે આપણે આગળ પ્રોગ્રામ ધપાવીએ છીએ, અને હું ગોપાલભાઈને નમ્ર વિનંતી કરું કે જે બી શિક્ષક છે એ પ્રાઇવેટ સ્કૂલના હોય કે સરકારી સ્કૂલના હોય, અને વાલીઓ, એમના જે જે પ્રશ્ન છે એ ગોપાલભાઈ હવે સાંભળશે અને આગળનો પ્રોગ્રામ આગળ વધારશે। ધન્યવાદ। આજના આ વાલીઓ અને શિક્ષકો સાથેના સંવાદ કાર્યક્રમમાં ઉપસ્થિત તમામ વાલીઓ, શિક્ષકો, શિક્ષણ, શિક્ષક, વિદ્યાર્થી અને વાલી સાથે નિસ્બત અને લાગણી ધરાવતા સૌ સન્માનનીય નાગરિકોનું હું ખૂબ ખૂબ સ્વાગત કરું છું આજના આ કાર્યક્રમમાં। અત્રે ઉપસ્થિત છે માનનીય દિલ્હી સરકારના મુખ્યમંત્રી અને આમ આદમી પાર્ટીના રાષ્ટ્રીય કન્વીનર શ્રી અરવિંદ કેજરીવાલજી, અમારા રાષ્ટ્રીય નેતા માનની શ્રી ઈશુદાનભાઈ ગઢવી, અમારા પ્રદેશ મહામંત્રી માનની શ્રી મનોજભાઈ સોરઠિયા અને શિક્ષણ સમિતિના પ્રદેશ પ્રમુખ માનની શ્રી જીતેન્દ્રભાઈ ઉપાધ્યાય, મીડિયા સાથી મિત્રો, પોલીસ આપ તમામ સૌ સાથીઓ, ગુજરાતમાં આમ આદમી પાર્ટીએ અને માનની અરવિંદ કેજરીવાલજીએ એક નવી પરંપરાની શરૂઆત કરી છે, સંવાદની। 27 વર્ષોથી આપણે મત આપતા આવ્યા છીએ, ક્યારેક ભાજપને આપ્યો, કોંગ્રેસને આપ્યો, ભાજપને આપ્યો, કોંગ્રેસને, બધાને મત આપ્યા, પણ કોઈએ ક્યારેય આપણી સાથે ઓપન પ્લેટફોર્મ ઉપરથી ચર્ચા કે સંવાદ કરવાનું કોઈને સૂઝ્યું નહીં, કેમ કે એમને આપણી જરૂર નથી। આજે આ ગુજરાતમાં પહેલીવાર એવું બની રહ્યું છે કે કોઈ મુખ્યમંત્રી એક ઓપન માઇક સાથે લોકોની વાત સાંભળે છે, પરંતુ જ્યારે રાજનીતિની અંદર એક નવી શરૂઆત થઈ રહી છે કે જનતાના હાથમાં માઇક હશે, ચીફ મિનિસ્ટરે માઇકમાંથી બોલાયેલી વાતને સાંભળતા હશે, જનતા અને જનતાના પ્રતિનિધિની વચ્ચે મીડિયાની હાજરીમાં સંવાદ થાય, આ કલ્ચર બહુ સારું છે। આવું આઝાદીના 75 વર્ષ પહેલાં થઈ જવું જોઈતું હતું, પણ અરવિંદ કેજરીવાલજી આ નવા કલ્ચરની શરૂઆત કરી છે, એનાથી ભાજપના પેટમાં તેલ રેડાયું છે। અને અરવિંદ કેજરીવાલજી ગુજરાતની જનતા સાથે, વાલીઓ સાથે, શિક્ષકો સાથે વાત ન કરી શકે એટલા માટે ગઈકાલે 13 જેટલા હોલ આ વડોદરા શહેરમાં કેન્સલ કરાવવામાં આવ્યા। જે જગ્યાએ અરવિંદજીની ઇવેન્ટ માટે હોલ બુક કરીએ એટલે કલાક પછી કે 15 મિનિટમાં અહીંના ધારાસભ્ય અને સાંસદ સભ્યના ગુંડાઓનો એને ફોન જાય અને એમ કહી દે કે ધંધો કરવાનો છે કે પછી આમ આદમી પાર્ટીને સપોર્ટ કરવાનો। 13 જગ્યાએ આ ભાજપના અહીંના તમારા શહેરના ધારાસભ્ય કે સાંસદ સભ્યોએ ગુંડાઓ મોકલીને 13 હોલ કેન્સલ કરાવ્યા, અને 14મો આ હોલ નવનીત કાકાએ ભાડે આપ્યો, તો હું નવનીત કાકાને વિનંતી કરીશ કે સ્ટેજ ઉપર એક વખત પધારે। અને કાલે રાત્રે માનની અરવિંદ કેજરીવાલજી નવનીત કાકાનું સન્માન અને સ્વાગત કરશે, આપણે એમના ખૂબ ખૂબ તાળીઓથી વધાવીએ નવનીત કાકાના સન્માનને। ગઈકાલે રાત્રે નવનીત કાકાના ઘરે અહીંના સાંસદ સભ્ય ગયા અને એમણે નવનીત કાકાને, આ 70-80 વર્ષના વડીલને ધમકાવવાની કોશિશ કરી કે તમે કેજરીવાલની સભા માટે આ હોલ ભાડે ન આપો, બુકે નીચે
तो नवनीत काका ना घरे गई काले रात्रे अहींना सांसद गया। सांसद एम कीधु के काका तमे आ हॉल भाड़े नो आपो, जोईए एटला रूपिया बोलो। काका एम कीधु हूं थोड़ो कांग्रेस नो एमएलए छु, के तमे जोईए एटला रूपिया बोलो ने लई लेशो। काका ए कीधु के केजरीवाल जी देश ने भारत ने नंबर वन बनावानुं मिशन लईने निकळ्या छे, बीजी रीते तो हूँ मददरूप नहीं थई शकुं, पण एक हॉल तो हूँ भाड़े आपीश आ भारत ने नंबर वन बनावानी लड़ाईमां। आखा भाजपना तमाम गुंडाओ अर्धा बेनरो फाड़ता था, अर्धा गुंडाओ सोशल मीडिया पर केजरीवाल जी ने गाळो आपता था, अर्धा गुंडाओ हॉल भाड़े न मळे एना माटे कोशिश करता था। पण ज्यारे युद्ध धर्म ने अधर्म वच्चे होय ने, त्यारे धर्मनी पक्षे भगवान श्री कृष्ण होय, ईश्वर होय, अरविंद केजरीवाल जी आम आदमी पार्टी साथे ईश्वर गए। એને એટલે એમણે કાકાને મોકલ્યા, અને એનાથી આગળ કાકાએ હમણાં એવી વાત કરી કે હોલ તો ભાડે આપ્યો છે, હવે પાર્ટીને જે કંઈ મારાથી સગવડ થાય ની ડોનેશન આપવું છે। તો કાકા આમ આદમી પાર્ટીને ડોનેટ કરવાના છે, હું તો કહું છું 5 રૂપિયા આપે, પણ ઈમાનદારીથી કમાઈને આપેલા પૈસાની જે તાકાત છે ને, એ ભ્રષ્ટાચારથી ભેગા કરેલા કરોડો રૂપિયામાં નથી, એ ભાજપવાળાએ સમજવું પડશે। આજે આપણે શિક્ષણ ઉપર વાત કરવા માટે આવ્યા છીએ, અને તમામ સ્કૂલ હોય, કોલેજ હોય, યુનિવર્સિટીઓ હોય, ત્યાં એક વાક્ય આપણે ભણતા આવ્યા છીએ કે સા વિદ્યા યા વિમુક્તયે, કે જે વિદ્યા મુક્તિ અપાવે, એ વિદ્યા મુક્તિ અપાવે જ્ઞાન। આજે આપણે જ્ઞાન યુગમાં જીવીએ છીએ, એરા ઓફ નોલેજ। આપણને એમ કહેવામાં આવે છે કે આ જ્ઞાનની દુનિયા છે, પણ જ્ઞાન લેવાનું ક્યાંથી છે, કઈ જગ્યાએ જ્ઞાન મળશે? સરકારી શાળાઓ તો બંધ કરી દીધી, પ્રાઇવેટ શાળામાં તો લાખો રૂપિયા ફી ભરીએ તો એડમિશન મળે, આરટીઈમાં માનમાન એડમિશન મળ્યું હોય તો બાળકને અલગ બેસાડવામાં આવે। આપણે એરા ઓફ નોલેજ જ્ઞાન યુગમાં જીવીએ છીએ, પણ જ્ઞાન મેળવવાની વ્યવસ્થા નથી, અને સરકારમાં બેઠેલા લોકો આપણને વિશ્વગુરુના સપના બતાવે છે। કેવી રીતે વિશ્વગુરુ બનાશે? બાળક એટલે શિષ્ય, વિદ્યાર્થી એટલે શિષ્ય, શિષ્યને જો જ્ઞાન નહીં મળે તો દેશ વિશ્વગુરુ કેવી રીતે બનશે? એટલે આજે હવા હવાય સપના બતાવવાવાળા ભાજપવાળા લોકો છે, એના પેટમાં તેલ રેડાવવું સ્વાભાવિક છે, પણ ભારતને ખરેખર નંબર વન બનાવવાનો વિચાર, એને કેવી રીતે નંબર વન બનાવી શકાશે, એની આખી બ્લુ પ્રિન્ટ લઈને અરવિંદ કેજરીવાલજી ગુજરાતમાં આવ્યા છે, ને એટલા માટે ભાજપવાળા ડરે છે। દેશને નંબર વન બનાવવા માટે જ્ઞાન જોઈશે, શિક્ષણ જોઈશે, શાળાઓ જોઈશે, શિક્ષકો જોઈશે, એ કોણ આપશે? આજે આપણે ગુજરાતની જો હાલત જોઈએ તો સરકારી શાળાઓ ખાડે ગઈ છે, સરકારી શિક્ષકો બચારા ભણવા સિવાયનું, ભણાવવા સિવાયના બધા જ કામ સરકારી શિક્ષકોએ કરવાના, વસ્તી ગણતરી હોય, પશુ ગણતરી હોય, તીડ ભગાડવાના હોય, ભાજપના કાર્યક્રમોમાં ભીડ ભેગી કરવાની હોય, શૌચાલય ગણતરી કરવાની હોય, નીલગાયોની ગણતરી કરવાની હોય, તમામ કામો એ શિક્ષકો પાસે કરાવવામાં આવે છે। ભાજપ એમ કહેવાય છે કે વિશ્વનું સૌથી મોટું સંગઠન છે, વિશ્વની સૌથી મોટી પાર્ટી છે। તમારા મફતિયા પાર્ટીના સંગઠનના માણસોને કયો ને ઢોર ગણતરી કરી આવે, શિક્ષકોને શું કામ કામ સોંપ્યો, શિક્ષકોને ભણાવવા દો, તમારા જે ઢોર જેવા સંગઠનના પદાધિકારીઓ છે એને ઢોર ગણવાનું કામ સોંપો, બેયને મજા આવશે, પણ શિક્ષકો પાસેથી શું કામ આવા કામ કરાવો છો? પણ આવું બધું કેમ થાય છે? શા માટે શિક્ષકને ભણાવવા સિવાયના કામ સોંપવામાં આવે છે? શા માટે શાળાઓ બંધ કરી દેવામાં આવે છે? શા માટે શિક્ષણનું ખાનગીકરણ કરવામાં આવે છે? એનો જવાબ છે કે ભાઈ કૂવામાં હોય તો અવેડામાં આવે, ગાંધીનગરમાં બેઠેલા જ અભણો હોય તો અવેડામાં શું આવવાનું છે? જ્યાં સરકાર અભણ માણસો ચલાવતા હોય તો એ ભણતરને તો ખાડે જ નાખવાના, જે પોતે ભણ્યા નથી। મને એક વખત એવું પૂછેલું કે ભાઈ તમે ચૂંટણી લડશો કે નહીં લડો, એનો મેં જવાબ આપ્યો કે ભાઈ 7 ચોપડા ને 8 ચોપડા ભણી ભણીને ગૃહમંત્રી બનીને ફરે છે, એના કરતાં હું વધુ ભણેલો છું તો હું તો ચૂંટણી લડીશ। સરકારમાં 8 ચોપડા ને 7 ચોપડા ને 10 ચોપડા ભણી ભણીને કેબિનેટ મંત્રી, નવા 4 જબ્બા સીવડાઈ લો, દાદાગીરી ગુંડાગીરી કરો એટલે હાલી ગયું। આને બદલવા માટે અરવિંદ કેજરીવાલજી લડી રહ્યા છે, ભણેલો ગણેલો માણસ સરકારમાં લાવવા માટેની લડાઈ છે, અને એટલા માટે એમને ડર લાગે છે કે આરું બધા ભણેલા આવી જશે તો આપણું શું થાય? તમારી જગ્યા જેલમાં છે, તમે ભ્રષ્ટાચાર કર્યો છે, સ્કૂલોનું ખાનગીકરણ કર્યું છે, અને શિક્ષણ વિશે એટલી મોટી મોટી વાતો થઈ, FRC કમિટી બની, સ્કૂલ રેગ્યુલેશન ફી રેગ્યુલેશનનો કાયદો આવ્યો, મોટી મોટી જાહેરાતો થઈ, આપણે બધાએ જોયું, એમ કહેવામાં આવ્યું કે ભાઈ હવે ખાનગી શાળાની ફીમાંથી મુક્તિ મળશે, અને થયું શું
કે ફી રેગ્યુલેટરી કમિટીના માધ્યમથી જ ફી વધારવાનું ષડયંત્ર ચાલુ થઈ ગયું. પહેલાં સ્કૂલ પોતાની રીતે ફી વધારતી હતી, હવે એ ફી રેગ્યુલેટરી કમિટીના માધ્યમથી ફી વધવા લાગી છે. તો જ્યારે આપણા દેશમાં સારું શિક્ષણ નહીં મળે, મફત શિક્ષણ નહીં મળે, ક્વોલિટી એજ્યુકેશન નહીં મળે, ત્યાં સુધી સમાજનો કે દેશનો સર્વાંગી વિકાસ કરવો એ જરાક મુશ્કેલ કામ છે. અને એક માણસને જો સારું શિક્ષણ મળે, મફત શિક્ષણ મળે, ક્વોલિટીવાળું શિક્ષણ મળે, તો એનું પરિણામ શું આવે? સારામાં સારા શિક્ષણથી દેશની અંદર એક ક્રાંતિકારી નાયક પેદા થાય. સારા શિક્ષણનું પરિણામ શું આવે? આપણે વડોદરાની સંકલ્પ ભૂમિ ઉપરથી આપણને દાખલો મળે કે બાબા સાહેબ ઇંગ્લેન્ડથી ભણીને આવ્યા અને એમણે સંકલ્પ લીધો કે હવે આ દેશના કરોડો વંચિતો, ગરીબો, મજૂરો, મહિલાઓ, એમના માટે કંઈક કરવું છે. સારા શિક્ષણથી એક ક્રાંતિકારી પુરુષ ઉત્પન્ન થાય અને એ પુરુષના માધ્યમથી આખા દેશને એક નવી દિશા મળે. શિક્ષણ મળે તો આ બધું મળે, શિક્ષણ ન મળે તો શું થાય? ઓછું ભણેલા, ન ભણેલા માણસોની સંખ્યા વધે અને ચૂંટણીમાં એને ભોળવીને, છેતરીને, વોટ્સએપના મેસેજો ફોરવર્ડ કરી અને એની પાસેથી મત મેળવી શકે. એટલે ભાજપવાળા એવું ઈચ્છે છે કે ભણવું નહીં, ભણવા દેવું નહીં અને ભણે અને આગળ વધવા દેવો નહીં, જેથી કરીને વોટ્સએપના મેસેજ વાંચી વાંચીને મત આપ્યા કરે જનતા. અને અરવિંદ કેજરીવાલ જે ઈચ્છે છે કે બાળક લાઇબ્રેરીની અંદર પુસ્તક વાંચતો કરવો છે, દુનિયાભરનું જ્ઞાન એને લાઇબ્રેરીના માધ્યમથી મળે એવા સમાજનું નિર્માણ કરવું છે. અને સમાજનું આવું સક્ષમ નિર્માણ કરવાનો એમનો સંકલ્પ છે. એટલે જ આ લોકો, ભાજપવાળા લોકો છે, એ ડરે છે અને હોલ કેન્સલ કરાવે છે. મારે એમને એટલી જ વિનંતી કરવી છે, અહીંના સાંસદ સભ્ય, ધારાસભ્યને હોલ કેન્સલ કરાવે મેળ નહીં પડે, કેમકે અરવિંદ કેજરીવાલજીને ગુજરાતની જનતાના દિલમાં સ્થાન મળી ગયું છે. હવે દિલમાંથી કેન્સલ નહીં કરાવી શકો. અરવિંદ કેજરીવાલજીની જે ગેરંટી છે ગુજરાતના લોકો માટે, દેશના લોકો માટે, કે એક એક બાળકને સારું શિક્ષણ આપવા માગે છે, એ લોકોના દિલની અંદર એ જગ્યા બનાવી ગઈ છે. એ જગ્યા ખાલી નહીં કરાવી શકો. તમે પાર્ટી પ્લોટના માલિકને ધમકાવી શકો, બાળકના વાલીને ન ધમકાવી શકો. જેને પોતાના બાળકને સારું શિક્ષણ અપાવવું છે એ વ્યક્તિ અરવિંદ કેજરીવાલનો સમર્થક છે. આજે આપણને વિશ્વગુરુનું સપનું બતાવવામાં આવે છે. એક વિચાર કરીએ કે છાશવારે સોશિયલ મીડિયામાં, વોટ્સએપમાં, છાપામાં આપણે એવા વિડીયો જોતા હોઈએ કે જેમાં છોકરાઓ પાણીની અંદર ચાલતા ભણવા જતા હોય, ટ્રકની અંદર લટકતા હોય, રિક્ષાની અંદર છોકરાઓ લટકતા હોય છે. જોયા છે કે નથી જોયા? વિડીયો બધાએ જોયા કે નહીં? એક આ દેશના એક બાળકે ભણવા માટે જો સંઘર્ષ કરવો પડે, જ્ઞાન મેળવવા માટે સંઘર્ષ કરવો પડે, તો બની ગયો વિશ્વગુરુ દેશ. જ્ઞાન આસાનીથી મળવું જોઈએ, સરળતાથી મળવું જોઈએ, સૌને મળવું જોઈએ અને શ્રેષ્ઠમાં શ્રેષ્ઠ જ્ઞાન મળવું જોઈએ એવો સંકલ્પ અરવિંદ કેજરીવાલજી લઈને આવ્યા છે. અને એટલા માટે આજે અરવિંદજી આપણા વચ્ચે ગુજરાતના વાલીઓ અને ગુજરાતના શિક્ષકોની સમસ્યાઓને સાંભળવા માટે અને એ સમસ્યાનું નિરાકરણ શું હોઈ શકે તે બાબતે સંવાદ કરવા આપણી વચ્ચે આવ્યા છે. હું ફરી એક વખત એમનો ખૂબ ખૂબ આભાર માનું છું અને સંવાદ કાર્યક્રમને આગળ વધારવા માટેની વિનંતી કરું છું. જય હિન્દ, જય જય ગરવી ગુજરાત. હવે ગોપાલભાઈને નમ્ર વિનંતી કરીશ કે જે નામ બોલશે એ ઊભા થઈ અને એનો જે પ્રશ્ન છે એ રજૂ કરશે. ગોપાલભાઈ, હેલો. આપણે હવે આ શિક્ષકો સાથેના સંવાદ કાર્યક્રમની શરૂઆત કરીએ છીએ. પહેલાં ડી સિંઘ વિરમણીજી છે, જેઓ સમા વડોદરાથી આવેલા છે, વાલી છે, વાલી. એમને વિનંતી કરીશ પ્રશ્ન રજૂ કરે. બાકીના મિત્રો જરાક બેસી જાજો પ્લીઝ. હેલો સર, હાર્ટેસ્ટ વેલકમ ટુ અવર સીએમ ઓફ દિલ્હી અરવિંદ કેજરીવાલજી. આજકાલ બેસિકલી આઈ એમ ફ્રોમ વિઝન પબ્લિક ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટ, રનિંગ આ એનજીઓ ફોર સ્પેશિયલ સ્ટુડન્ટ્સ. આજ ભી હમારે ગુજરાત મેં 108 પઢને કે પ્રોવિઝન તો હૈ સ્પેશિયલ બચ્ચો કે લીએ, બટ ઉસમે સે ઇમ્પ્લીમેન્ટ એક ભી નહીં હો રહા હૈ. યે હમારા એક પહેલા પ્રોવિઝન થા. જૈસા દિલ્હી મેં તો આપકે પાસ રિસોર્સ રૂમ્સ બને હૈ સ્કૂલ્સ કે અંદર, યહાં પે એસા કોઈ ઇમ્પ્લીમેન્ટેશન ઉનકે લીએ નહીં હૈ. મોર ઓવર એક છોટા સા પાર્ટ ઓર ભી થા, જૈસે હમારી એનસીઆરટી ટેક્સ્ટ બુક્સ હૈ, NCERT textbooks have not been changed since last 23 years. They have the same content all around. So, ye kuch provisions the jo education system ke andar the. And moreover, on a very sad part, I would say,
दैट बीइंग अ एनजीओ आज के टाइम पे हम प्रमोट कर रहे हैं होम स्कूलिंग. होम स्कूलिंग का मतलब ताकि स्कूल से पेरेंट्स का विश्वास इतना उठ गया है कि हम लोगों को आज होम स्कूलिंग की तरफ बच्चों को प्रेरित करना पड़े. इट्स बेटर टू गो फॉर होम स्कूलिंग एज अ राइट पार्ट ऑफ एजुकेशन. थैंक्स यू. थैंक यू. एक वाले है एडवोकेट किशाले पिल्लाई, चेयरमैन छे वीपीए एसोसिएशन ना वाली. गुड आफ्टरनून सर. ग्रीटिंग्स फ्रॉम वडोदरा पेरेंट एसोसिएशन. वेलकम टू संस्कार नगरी वडोदरा. एक्चुअली आई वुड लाइक टू रेज अ वेरी पैथेटिक सिचुएशन दैट द एजुकेशन इज फेसिंग इन गुजरात एज एन होल. देयर आर टू टाइप्स ऑफ इश्यूज. वन विद द लेस फॉर्चुनेट पीपल हु आर फोर्स टू स्टडी इन द गवर्नमेंट स्कूल्स. Where in spite of massive allocation for education, 34,840 crore rupees, in spite of such a massive allocation, the infrastructure is very bad. Dropout ratio, especially among the girl child, is very high. Now coming to the self-financed schools, the aims and objectives of Self-Financed School Regulation Act 2017 has been very badly defeated. Yesterday we met the Honorable Chief Minister of Gujarat, we met his Honorable Secretary, and we submitted a memorandum requesting him to consider the amendments in the Act. So I would request your good sir to throw light on some of the amendments that we have sought from the Honorable Chief Minister of Gujarat, namely to fix an upper limit for the self-financed schools. Now when the cutoff was fixed, it was about 20,000 rupees, now the schools are charging about 1.25 lakhs. So through an amendment, whether it be possible if your government comes to fix an upper limit for the school fees, to give a representation of parents in the FRC committee at local levels, a small but not a very high demand to appoint at least a DU in Sanskar Nagari. We don't have a DU for the last 1 year in Sanskar Nagari. We are working on a makeshift DU. And to discuss with the legal luminaries and find out other avenues as per the provision of the Act to make suitable amendments. So that the objectives of the act is achieved, sir. Thank you for your patient hearing. Thank you so much, Pillai sahib. Rushi Jan Ravindra Bhai Chandu Bhai, Ajwa Road thi chhe. Rushi Jan, parent chhe? Kya chhe? Chhe? Emna pachi Nitin Bhai Patel chhe Manjalpur thi. Namaskar, Arvind ji. Bahut khushi hui aapse milke. एक आपने बहुत ही अच्छी तरह से एक बहुत ही मिशन चला है एजुकेशन के लिए. लेकिन मेरी एक दिल में एक बात है कि आप एजुकेशन की बात तो करते हो, एजुकेशन के अंदर प्राइमरी माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक की बात होती है, लेकिन गुजरात की एक पॉलिसी है एडमिशन कमिटी की, जो पॉलिसी बहुत ही खतरनाक पॉलिसी है. ऐसी पॉलिसी है कि यहाँ के जो बच्चे हैं 12th साइंस के बाद एडमिशन कमिटी के अंदर एपी जो एग्रीकल्चर्स के लिए जाना है, फिर अपने को बायोलॉजी ग्रुप में जाना है, तो ऐसी कमेटी चलती है. ये कमेटी के अंदर कम से कम जो शहर के बच्चे बच्चियां हैं उनको कहीं और शहर में जाना पड़ता है पढ़ने के लिए. तो इन लोगों के लिए क्या किया जाए कि आज कम से कम बहुत ही बड़ी बात यह है कि एडमिशन के कमेटी की प्रोसीजर से जो शहर के बच्चे वो शहर में नहीं पढ़ पाते हैं, इसके लिए जो इनके माँ बाप के जो पैसे का खर्च है वो ज्यादा बढ़ जाता है, कि इसकी हॉस्टल की चार्ज बढ़ जाती है, इसका रहने का खर्चा बढ़ जाता है, फिर इसकी जो ट्रैवलिंग का खर्चा बढ़ जाता है, जो फीस है इससे बेहतर ये फीस इसको मार डालती है. और दूसरी चीज ये है कि एजुकेशन के लिए अंदर जो आफ्टर 12 पास करके जो एमबीबीएस के लिए जो गुजरात के बच्चे जो पढ़ाई के लिए अदर कंट्री में जाते हैं, जो अदर कंट्री में जाते क्यों जाते हैं, तो सबसे बड़ी बात यह है कि यहां के एमबीबीएस के लिए कम से कम पारुल, दूसरी बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटी है कि जहां 60 लाख से लेके 1 करोड़ रुपया तक फीस है, जो गरीब बच्चा कोई इतना सारा पैसा भर के पढ़ नहीं पा रहा है, और वो बच्चा कम से कम दूसरी कंट्री में जाना पड़ता है. आज हमने देखा कि यूक्रेन के अंदर बहुत सारे बच्चे एमबीबीएस करने के लिए गए लेकिन वो यहां आ गए युद्ध के लिए, तो इनके लिए ये सरकार ने कुछ नहीं किया कि ये बच्चों का क्या भविष्य होगा. तो इसके लिए ऐसा भी होना चाहिए कि कम से कम जो बाहर के बच्चे हैं तो जो बाहर की जो फीस अपनी भारत की कमानी है
वो बाहर के देश में जाती है, तो इससे बेहतर कि यहाँ की कमाणी अपने देश में रहे और ऐसे कम पैसों के अंदर अपना बच्चा MBBS करके जो इसकी ख्वाहिश है वो पूरी कर सके। और अच्छा से हेल्थ की आप बात करते हो तो हेल्थ की बात में ये भी है कि अपना इंडिया का बच्चा इंडिया का ही पब्लिक की अच्छी तरह से सेवा कर सके, ये मेरा एक ड्रीम्स है। बहुत बहुत शुक्रिया सर। नितिन भाई पारक और बधा ने विनती शॉर्ट में बात रखो એટલે વધુ લોકોની વાત આવરી શકાય। नितिन भाई पटेल मांजलपुर थी छे। मोनिक भाई परीख सयाजीगंज थी। माननीय केजरीवाल साहब નો ખૂબ ખૂબ આભાર, વડોદરા માં જે મુલાકાત કરી અને આવી ટફ પોઝિશન માં આવી અને આપણે બધાને જે બધા ભાઈ કો હોય તે બદલ એનો ખૂબ આભાર। મારો એક પ્રશ્ન એ છે, હિન્દી બોલજો। હા, नितिन भाई पारक બોલું છું मांजलपुर। केजरीवाल साहब मारो एक प्रश्न एक है कि नाना बच्चों 2 वर्ष माँ चार वर्ष 5 वर्ष सुधी अपने शिक्षण की बात करें अने एडमिशन माटे जे आटलो बधो खर्चो करी अने ने अपने दबाण आपीए छीए नानी उम्र में तो एम न थई शके 5 वर्ष पछी ज एने एडमिशन मळे। 2 वर्षना 3 वर्षना 2.5 वर्षना बाळक ने तो हजी तेने रमवानी उम्र होय, बचपननी उम्र होय, खेलकूदनी उम्र होय, नैसर्गिक रीते बाळकनी उम्र 5 वर्ष पछी ज एनी थोड़ी परिपक्वता आवे। જે પરિપક્વતાની ઉંમરે જ આપણે એવો કાયદા ન ઘડી શકીએ કે આપણે 5 વર્ષ પછી જ એને એડમિશન લાગુ પડે, કે જેમ કે આપણે મત આપવાનું હોય તો 18 વર્ષની ઉંમરે મત આપી શકાય, મેરેજ કરવા હોય તો 21 વર્ષ પછી આપણે મેરેજ કરી શકાય, એવી રીતે શિક્ષણ માટે બાળકોને 5 વર્ષની મુદત ન આપી શકાય, 5 વર્ષ પછી જ એને એડમિશન મળે એવું કાંઈ થઈ શકે એવું હોય તો હું અપેક્ષા રાખું છું। થેન્ક યુ। મોનિકભાઈ પારેખ સયાજીગંજથી। હલો હલો, नमस्ते अरविंद केजरीवाल जी। गांधी के गुजरात में शिक्षण नगरी, कला नगरी, संस्कारी नगरी वडोदरा में आपका तहे दिल से स्वागत है। मैं मोनिक परीख वडोदरा। मुझे पता है कि दिल्ली एजुकेशन मॉडल में आपने देशभक्ति का सिलेबस ऐड किया है, तो क्या हम लोग सीनियर केजी से लेकर हायर एजुकेशन तक स्पिरिचुअल, ट्रैफिक सेंस और वैल्यू एडेड टॉपिक्स जो है उसको एज ए सब्जेक्ट ईच एंड एवरी क्लास के अंदर ऐड कर सकते हैं, इसके बारे में आपका क्या करना है? थैंक यू। शिक्षक श्री कृष्णकांत भाई शास्त्री अकोटा थे। नमस्कार सर, मेरा नाम कीर्तिकांत शास्त्री है और मैं एक योग शिक्षक हूँ। सर, आज योग की हालत जैसे अभी के जो सरकारी स्कूल है और जो सरकारी अस्पताल है, सेम ऐसी हालत योग की और एक योग शिक्षक की है। सर, अभी गुजरात में GSYB करके योग बोर्ड चल रहा है, वहाँ सर सिर्फ 1 महीने में योग टीचर बनाए जाते हैं और सर्टिफिकेट बांटे जाते हैं, और जो सर 1 महीने में योग टीचर बनता है वो कैसा टीचर होगा, तो इसके बारे में आप जरा गौर कीजिएगा। थैंक यू। पटियार रेखाबा अकोटा थी, अटलादरा। पटियार रेखाबा छे। नमस्कार सर, मैं स्पेशल चिल्ड्रन जो बच्चे होते हैं आउट ऑफ स्कूल, जो बच्चों को कभी पढ़ना भी अच्छा नहीं लगता है, वो बच्चों का हम सर्वे करते हैं, फिर उनको पढ़ाते हैं, स्कूल में लाते हैं, और ऐसे भी बच्चे जो कूड़े में कचरा चुनते हैं और उनको हम पढ़ाते हैं, और ये काम मैं 2004 से कर रही हूँ। पर सर, सतत सेवा में मैं दे रही हूँ 2004 से, पर अभी हमारी जो पर डे हमारी जो वेतन बोलते हैं या भी सेवा है 266 रुपीस ओनली है। हम घर घर जाके पढ़ाते हैं, कोरोना काल में हमने घर घर जाके एक एक बच्चे को ढूंढ के पढ़ाया है, कोरोना काल में जब महामारी चल रही थी तब, और तब गवर्नमेंट ने हमारी सैलरी जो 8,000 थी वो डायरेक्ट 5,000 कर दी। इतना हमारा शोषण हो रहा है अभी भी, और हम ऐसे ही बोल रहे हैं कि भी समान काम समान वेतन और मिनिमम मिलना चाहिए, जो जो मजदूर का जो होता है, जो प्रवासी टीचर है ना, प्रवासी टीचर, हम स्पेशल टीचर है, स्पेशल टीचर आउट ऑफ स्कूल के जो बच्चों बच्चे हाँ। का जो शिक्षण देना है होता है वो हम देते हैं, जिसको पढ़ना ही नहीं है और हमको घर घर जाके हम पढ़ाते हैं, ठीक है, जिसकी पोजिशन ही नहीं कि पढ़ पाए, तो हम घर जाते हैं ढूंढते हैं कैसे बच्चे कहाँ हैं और हम लेते हैं उनको, और कई बार तो हमें डांटा जाता है कि ऐसे बच्चे को आप पढ़ाते हो ये क्या पढ़ेगा, तो मैं खुद वो बच्चे को
पानी भी नहीं आता है उनके घर पे, मैं साला में ही उनको नहलाती हूँ, तैयार करती हूँ। और फिर ऐसे हमारे कई टीचर हैं और 2004 से काम कर रहे हैं सर, अन्याय भी हो रहा है, शोषण भी हो रहा है, पर अब हद हो गई है, अब समान काम समान वेतन चाहिए। सब टीचरों की जो पढ़ाई जो पगार बढ़ रही है हमें भी चाहिए। और जो गवर्नमेंट ग्रांट आती थी 3 साल से वो भी बंद हो गई कि बच्चे को हम स्टेशनरी हम दिला सके, वो भी बंद हो गई है, उसमें भी काप डाला गया है। वो भी हमसे, हम वो जो बैग लेके देते थे, हम खरीद के देते थे, वो भी हमसे बस छीन लिया, वो भी उनका। तो ये शोषण ही हो रहा है और हमारी यही अर्ज है, आप अगर आपकी सरकार बनेगी आम आदमी की तो आप हमारे लिए क्या करोगे, ऐसे बच्चों के लिए आप क्या करने वाले हो, वो भी आप मुझे जरा आप जानकारी दो। तो घना बधा साथी मित्रों ये प्रश्न पूछा है, केटलाक नाम खाली हूँ बोली लू छू। श्री कुमार बी शर्मा जी है, हमने पण प्रश्न पूछो छे। प्रमोद कुमार परमार छे, मनोज पंडित छे, आर के यादव जी ने सर लिखा है, समस्या तो बहुत है लेकिन सुनने वाला कोई नहीं है। तो बधाज मित्रों ये पोतानी रजूआत साहेब ने करी छे। पीयूष कुमार पंडित छे, नथुभाई चौधरी छे, बधा मित्रों ये जे सवाल रजू कर्यो छे साहेब ना ध्याने मूक्यो छे। આગળની વાત જીતુભાઈ રજૂ કરશે। હું માનનીય શ્રી અરવિંદ કેજરીવાલજીને નમ્ર વિનંતી કરું છું કે અહીંયા આવે અને આપના જે પ્રશ્ન છે એના નિરાકરણનો રસ્તો બતાવે। ધન્યવાદ। ભારત માતા કી વંદે वंदे। क्या अद्भुत नजारा है। अभी 2 महीने बाद गुजरात में चुनाव होने वाले हैं और एक पॉलिटिकल पार्टी लोगों के साथ बैठ के चर्चा कर रही है कि हम स्कूल कैसे सुधारेंगे, शिक्षा कैसे सुधारेंगे। मैं समझता हूं कि भारत की आजाद भारत के 75 साल में आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ होगा कि चुनाव के पहले कोई पॉलिटिकल पार्टी आके जनता के साथ ये चर्चा करे कि स्कूल कैसे सुधारेंगे, बच्चों का भविष्य कैसे बनाएंगे। अभी तो मौका एक दूसरे को गाली देने का, आम आदमी पार्टी कांग्रेस को गाली दे, कांग्रेस बीजेपी को गाली दे, बीजेपी आम आदमी पार्टी को। हम लोग इन सारी चीजों से अलग हैं, हमें राजनीति नहीं आती करनी। मैं बार बार ये बोलता हूं, गाली गलौज उनके जिम्मे, राजनीति उनके जिम्मे। मेरे को स्कूल बनाने आते हैं, स्कूल बनवाने हैं तो मेरे से बना लो, मेरे को बुला लो, मैं आपके बच्चों को रोजगार दे सकता हूं। रोजगार चाहिए तो मुझे बुला लो, राजनीति चाहिए तो उन लोगों को बुला लो, गुंडागर्दी चाहिए तो उन लोगों को बुला लो। ये इस तरह का माहौल पहली बार देश में देखने को मिला है कि किसानों के साथ संवाद हो रहा है, टीचर्स के साथ संवाद हो रहा है, पेरेंट्स के साथ संवाद हो रहा है, पहली बार ऐसे हो रहा है। और गुजरात के अंदर शिक्षा पे बड़ौदा में ये पहला संवाद हो रहा है। लेकिन मुझे दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि इस संवाद का जब हमने ऐलान किया कि हम शिक्षा पे संवाद करेंगे वडोदरा में, पिछले 4-5 दिन में 13 जगह हम लोगों ने बुकिंग करने की कोशिश की कि दिल्ली से केजरीवाल जी आ रहे हैं, हमारी टीम ने बुकिंग की, पेरेंट्स के टीचर्स के साथ संवाद करेंगे। इन्होंने, हमने एक जगह बुक की, इन्होंने उसके मालिक को फोन करके धमका दिया, खबरदार जो केजरीवाल जी के लिए बुकिंग दी। दूसरी जगह बुकिंग की, उसको भी खबरदार, 13 जगह कैंसिल की, 14वीं जगह मैं नवनीत काका को प्रणाम करता हूँ बहुत बहुत, वो सामने उधर बैठे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस देश के अंदर नवनीत काका जैसे लोग हैं, उन्होंने हमें हॉल दिया और उन 13 लोगों ने हमें आशीर्वाद दिया। जब उनसे बात की, वो 13 लोग खूब गालियां दे रहे हैं उनकी पार्टी को, बोले इस तरह से धमकी देना ठीक नहीं है, बोला हम आपके साथ हैं लेकिन हिम्मत हिम्मत नहीं हो रही है, बहुत तंग करते हैं लोगों को। तो आज उन 13 लोगों का आशीर्वाद है,
नवनीत काका का आशीर्वाद है कि हमारे पास ये हॉल है। ये लोग सोचते हैं ये देश इतना कमजोर है कि धमका देंगे तो यहाँ पे शिक्षा पे संवाद नहीं होगा। शिक्षा पे संवाद भी होगा, स्कूल भी अब गुजरात के ठीक होंगे, प्राइवेट स्कूल भी ठीक होंगे, सरकारी स्कूल भी ठीक होंगे, बच्चों का भविष्य भी बनेगा। ये रोक सके तो रोक लें। पिछले 7-8 साल में दिल्ली में हमने बहुत काम किए, लेकिन अगर कोई पूछे तो एक काम जिससे सबसे ज्यादा मुझे संतुष्टि मिलती है और मुझे लगता है कि मरने के बाद जब मैं ऊपर जाऊंगा और भगवान मुझसे पूछेगा कि तूने पृथ्वी पे क्या किया, तो मैं भगवान को कहूंगा मैंने बच्चों के स्कूल ठीक कर दिए थे। सबसे बड़ा पुण्य का काम हम लोगों ने यही किया कि बच्चों के स्कूल ठीक कर दिए, बच्चों का भविष्य बना दिया हम लोगों ने। संतुष्टि होती है जब मरेंगे तो लगेगा कि हमारी जिंदगी कुछ काम आई इस पृथ्वी के ऊपर। जब हमारी सरकार बनी दिल्ली में, वहां भी यही हालत थी, जो अभी मैं सारे प्रश्न मैंने लिखे हैं, एक एक प्रश्न का जवाब दूंगा, यही हालत थी जो आज गुजरात के अंदर है। दो तरह का सिस्टम था, एक गरीबों के लिए, एक अमीरों के लिए। अमीर भी नहीं कहूंगा, जिसके पास भी थोड़ा सा पैसा होता था, कई लोग तो अपना पेट काट के एक टाइम की रोटी कम खाते थे, अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में भेजते थे कि प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई कर लेगा तो थोड़ा कुछ बन जाएगा बड़ा होके। सरकारी स्कूलों की इतनी बुरी हालत थी, बच्चे फेल होते थे, पढ़ाई होती नहीं थी, टीचर आते नहीं थे, बहुत बुरा हाल था सरकारी स्कूलों का। लेकिन गरीब बेचारा कहाँ जाएगा? गरीब आदमी मजबूरी में अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजता था और फिर जब देखता था पढ़ाई नहीं हो रही तो थोड़े दिन में वो ड्रॉप आउट कहते हैं ना, बच्चों को निकाल लेता था, सोचता था थोड़ा सा दुकान पे मेरे साथ लगेगा, मेरे साथ काम करेगा, पैसे कमाएगा, स्कूल में तो कोई पढ़ाई नहीं हो रही। प्राइवेट स्कूल वाले भी खुश नहीं थे, अनाप शनाप फीस, अनाप शनाप जो मर्जी फीस बढ़ा देते हैं, लूट मचा रखी थी कई प्राइवेट स्कूल वालों ने, कभी लाइब्रेरी फीस, पिकनिक फीस, फलाना फीस, डिमका फीस, डेवलपमेंट फीस, ये फीस वो फीस। एक बेचारा, कई लोग ऐसे जानता हूं मैं जिन लोगों ने तंग आके अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल से नाम कटा दिया, पैसे नहीं दे सकते थे, पैसे नहीं थे। तो जब हमने दिल्ली में सरकार संभाली ये हालत थी, आज गुजरात में भी यही हालत है। आज 7 साल के बाद सरकारी स्कूलों को हमने इतना शानदार बना दिया, इतना शानदार बना दिया। आप लोगों ने तस्वीरें देखी होगी सरकारी स्कूलों की, दिल्ली के सरकारी, और सारे स्कूल, मेरे को भी एक आदमी मिला, मुझसे पूछ रहा था, कहते सर सारे ऐसे हो गए, हम सोशल मीडिया पे देखते हैं कि बहुत शानदार सरकारी स्कूल है, सारे हो गए कि कुछ हुए हैं? मैंने कहा सारे सरकारी स्कूल ऐसे हो गए, पर दिल्ली में एमसीडी के स्कूल है, नगर निगम के, वो बीजेपी के पास है, वो बहुत खराब है। एमसीडी के चुनाव होने वाले हैं, अब इस बार दिल्ली की जनता हमें वोट देगी, एमसीडी के प्राइमरी स्कूल भी सुधारेंगे, लेकिन दिल्ली सरकार के जितने स्कूल हैं सारे शानदार हो गए। इसका सबसे, मैं अगर कहूं खड़ा होके कि सारे स्कूल अच्छे हो गए, आप कहोगे केजरीवाल अपनी बढ़ाई कर रहा है। 4 लाख बच्चों ने अपने नाम प्राइवेट स्कूल से कटवा के सरकारी स्कूल में भर्ती कराए हैं, 4 लाख बच्चों ने प्राइवेट स्कूल से अपना नाम कटा के सरकारी स्कूल में। और बड़े अमीर लोगों ने, मैं एक क्लास में गया, मैंने बच्चों से पूछा आप में से कौन कौन बच्चा प्राइवेट स्कूल से नाम कटा के आया है, 7-8 बच्चों ने हाथ खड़ा किया। मैंने एक बच्चे से पूछा कौन से स्कूल में पढ़ते थे, कौन से प्राइवेट स्कूल में पढ़ते थे, कहता सेंट कोलंबस, सेंट कोलंबस दिल्ली का सबसे बड़ा प्राइवेट स्कूल है, लाइन लगी पड़ी है वहां पे सेंट कोलंबस में एडमिशन कराने के लिए, बड़े बड़े लोगों की लाइन लगी हुई है, अमीर अमीर लोगों की। उस स्कूल का एक बच्चा नाम कटा के दिल्ली के सरकारी स्कूल में एडमिशन ले रहा है, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। आजकल मैं अभी एक बड़ी मीटिंग की थी, 1100 बच्चे हमारी 12वीं क्लास के 1100 बच्चों ने नीट के और आईआईटी के पेपर पास करे हैं, 1100 बच्चों ने। मैं आईआईटी से हूं, मैं आईआईटी से इंजीनियर हूं, जब मैं आईआईटी से इंजीनियर बना था हिसार से
पूरे हिसार जिले से अकेला मेरा एडमिशन हुआ था एक बच्चे का उन दिनों में। आज मेरे दिल्ली के एक एक सरकारी स्कूल से चार चार बच्चों के एडमिशन हो रहे हैं वहां पे। और सबसे बड़ी खुशी ये है, जब मैं आईआईटी में गया, मेरे देश ने बहुत कुछ दिया है, भारत ने मुझे बहुत कुछ दिया है और मैं शुक्रगुजार हूं मेरे देश का। आज मैं जो कुछ हूं मेरे देश की वजह से हूं। मैंने एक कसम खाई थी कि जितनी अच्छी शिक्षा मुझे मिली है ऐसी शिक्षा मैं कोशिश करूं कि इस देश के हर गरीब बच्चे को मिलनी चाहिए। आज मुझे बेहद खुशी है ये कहते हुए कि दिल्ली के एक एक बच्चे को मैंने वैसी शिक्षा मुहैया करा दी है। मैं जब बच्चों से 1100 बच्चों से बात कर रहा था कि डॉक्टर और गरीबों के बच्चे, मैंने देखा एक सिक्योरिटी गार्ड का बच्चा खड़ा हुआ। उस सिक्योरिटी गार्ड का बच्चा अब आईआईटी में जा रहा है जहां मैं गया था, कहता सर मैं आपके इंस्टीट्यूट में जा रहा हूं। उस आईआईटी उस सिक्योरिटी गार्ड वो सिक्योरिटी गार्ड 10,000-12,000 रुपए महीने कमाता है। उसका बच्चा आईआईटी में जा रहा है, उसकी रैंक आई 569। ऑल इंडिया जेई का जो पेपर होता है उसकी रैंक आई 569। मैं जब आईआईटी में गया था मेरी रैंक आई थी 563। मुझे लगा यार ये तो मेरे बराबर। आज दिल्ली के एक एक बच्चे को, गरीब से गरीब बच्चे को, रिक्शे वाले के बच्चे को, मजदूर के बच्चे को, सिक्योरिटी गार्ड के बच्चे को, प्लंबर के बच्चे को, कारपेंटर के बच्चे को मेरे जैसी शिक्षा मिल रही है जैसी शिक्षा मुझे मिली, शानदार शिक्षा मुझे मिली। सरकारी स्कूल हमने बहुत शानदार कर दिए। अब आप सोच के देखो, वो सिक्योरिटी गार्ड का बच्चा, सिक्योरिटी गार्ड 10-12 हज़ार रुपये कमाता है, उसके घर का खर्चा नहीं चलता। अब वो बच्चा आईआईटी में जाएगा, आईआईटी से जब निकलेगा तो उसकी तनख्वाह, स्टार्टिंग तनख्वाह उसकी 2-3 लाख रुपए महीना होगी। तो उसकी एक परिवार की तो गरीबी दूर हो गई कि नहीं हो गई? अगर हम अपने देश के सारे बच्चों को ऐसा पढ़ा दें, सारे देश की गरीबी दूर हो जाएगी, सारा देश अमीर हो जाएगा। मैं पूरी तरह से कन्विंस्ड हूं, एक चीज जो इस देश को गरीबी से हटा सकती है, देश जो गरीबी से दूर कर सकती है, वो है शिक्षा। अगर हम अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे दें तो हमारा देश गरीब नहीं रहेगा, हमारा देश अमेरिका से भी ऊपर हो सकता है। दूसरा, प्राइवेट स्कूलों ने लूटमार मचा रखी थी। हमने आते ही सारे प्राइवेट स्कूलों का ऑडिट करवा दिया। आपको जान के ता, यहां नाम लेना ठीक नहीं है, देश के बड़े बड़े स्कूल, एक स्कूल उसका पता चला ऑडिट में 50 करोड़ रुपए के उसने फिक्स डिपॉजिट बैंक में करा रखे हैं। आप लोगों को लूट रहे हैं, फीस पे फीस बढ़ा रहे हैं, फलानी फीस ढिमके, और उसके एफडी कराते जा रहे हैं, एफडी कराते जा रहे हैं, उसका एफडी कराते जा रहे हैं। ये बहुत बड़ा गुनाह है। जो भी स्कूल होते हैं वो चैरिटेबल ट्रस्ट होते हैं, वो पैसा इकट्ठा नहीं कर सकते, पैसा इकट्ठा करना गुनाह होता है उनके लिए। हमने इन सारे स्कूलों के एफडी तुड़वाए और सारे बच्चों को रिफंड कराई पुरानी फीस। मतलब पिछले 4-5 साल में जो उन्होंने फीस ली थी वो सारे पैसे हमने पेरेंट्स को वापस कराए। कभी नहीं हुआ भारत के इतिहास में कि आपके बैंक में स्कूल से पैसे वापस आए हों। और उसके बाद ऑर्डर जारी कर दिया कि कोई भी फीस सरकार की परमिशन के बिना नहीं बढ़ाई जाएगी। अगर आप फीस बढ़ाना चाहते हो आपको हमें बताना पड़ेगा आप क्यों। 7-8 साल से बहुत, 2-4 स्कूल को छोड़ के किसी ने फीस नहीं बढ़ाई है, 7 साल से फीस नहीं बढ़ी है। गुजरात के अंदर भी यही करेंगे, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? सरकारी स्कूल भी ठीक करने चाहिए, प्राइवेट स्कूल भी ठीक करने हैं। और वो नियत केवल एक ही पार्टी की, आम आदमी पार्टी की, और ये कोई कुछ नहीं करने वाले। इन लोगों ने बुरी तरह से लूट मचा रखी है। तो अभी जो जो क्वेश्चन आए, एक क्वेश्चन था कि स्पेशली एबल्ड चिल्ड्रन, जो हैंडीकैप बच्चे होते हैं, उनके लिए कोई सुविधा नहीं है। सर उनके लिए हम अलग से क्लासेस जरूर बनाएंगे, जो भी सुविधाएं देने की ज़रूरत है आप जैसे लोगों से मदद लेंगे। अकेले केजरीवाल या गोपाल इटालिया या ईशुदान गढ़वी या मनोज नहीं कर सकते। गुजरात की 6.5 करोड़ जनता को साथ लेके हम एक नया शिक्षा का पूरा सिस्टम तैयार करेंगे। एक ये हुआ कि एनसीईआरटी की बुक्स बड़ी पुरानी है। केवल एनसीईआरटी की बुक्स पुरानी नहीं है सर, हमारा पूरा का पूरा शिक्षा का सिस्टम जो हम पढ़ाते हैं बच्चों को वो पूरा गड़बड़ है। ये हमने दिल्ली में, ये पूरा सिस्टम हमारा एजुकेशन का कहां से आया? अंग्रेज दे के गए थे,
मैकॉले का सिस्टम है, 1830s-40s के अंदर 1830 के दशक में यह सिस्टम बनाया गया था। अंग्रेजों ने सिस्टम क्यों बनाया था, ये अंग्रेजों ने सिस्टम बनाया था ताकि यहां पे क्लर्क पैदा होंगे जो कि अंग्रेजों की सेवा करेंगे। 1947 में हमारे देश से बहुत बड़ी गलती हुई, मैं सारे स्वतंत्रता सेनानियों की इज्जत करता हूं, लेकिन जब देश आजाद हुआ हमें पुराना अंग्रेजों का शिक्षा का सिस्टम खत्म करके आजाद भारत के लिए एक नया शिक्षा का सिस्टम बनाना चाहिए था। तो केवल एनसी दिल्ली के अंदर इस पर हम काम कर रहे हैं। जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, आज हमारा कोई भी बच्चा ग्रेजुएशन करने के बाद नौकरी ढूंढता फिरता है, बीए करने के बाद, बीएससी करने के बाद, बीकॉम करने के बाद, एलएलबी करने के बाद नौकरी। हमें ऐसा सिस्टम चाहिए कि नौकरी ढूंढने वाले नहीं, हमें नौकरी देने वाले बच्चे तैयार करने हैं। दिल्ली के अंदर हमने शुरू किया ये सिस्टम। 11वीं, और आपको सुन के बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा, 11वीं और 12वीं के बच्चों को हम लोगों ने बिजनेस कराना सिखाना शुरू किया कि बिजनेस कैसे करते हैं। हमने बच्चों के दिमाग में कूट कूट के भर दिया कि जब कॉलेज से बाहर निकलोगे आपको नौकरी देने वाला बनना है, नौकरी मांगने वाला नहीं बनना। हर बच्चे को दिल्ली सरकार की तरफ से 11वीं और 12वीं में हम 2,000-2,000 रुपए देते हैं। हम उन बच्चों को कहते हैं अब ये 2,000 रुपए इससे बिजनेस करो। आपको लगेगा क्या बेवकूफी है यार, ये 2,000 रुपए से बिजनेस होता है क्या? उसमें बच्चों को फ्रीडम होता है, 4 बच्चे 8 बच्चे 10 बच्चे एक साथ मिलते हैं और टीम बनाते हैं, और टीम बना के जैसे 5 बच्चे मिले तो उनके 10,000 रुपए हो गए, उन्होंने 2,000-2,000 रुपए पूल किए, 10,000 रुपए हो गए। अब वो 10,000 रुपए से बिजनेस करते हैं। जैसे मैं एक आपको उदाहरण देता हूं, एक 5 बच्चों ने टीम बनाई और उन्हें एक स्पेशल ड्रिंक बनाया कॉफी की तरह, कॉफी में कैफीन होती है, इसमें कैफीन नहीं थी, और उस ड्रिंक को उन्होंने फेसबुक पे व्हाट्सएप पे भेज भेज के मार्केटिंग की, 2,50,000 रुपए की ड्रिंक बेच लिए बच्चों ने। 10,000 रुपए से 2,50,000 रुपए की ड्रिंक बेच ली। अब ऐसी 11वीं और 12वीं क्लास के दिल्ली सरकार के बच्चों की 52,000 टीम्स बन चुकी हैं, 52,000 टीम्स। उसमें कोई 3 बच्चों की टीम, कोई 4 बच्चों की टीम, कोई 5 बच्चों की, कोई 2 बच्चों की टीम, 52,000 टीम्स इस टाइम बिजनेस पे काम कर रही हैं। फिर हमने इस देश के अमीर लोगों को बुलाया और इन बच्चों को कहा उनके सामने प्रेजेंटेशन करो और उनसे इन्वेस्टमेंट मांगो। तो जैसे ये वाली टीम थी, ड्रिंक वाली टीम, इन्होंने एक अमीर आदमी के सामने प्रेजेंटेशन किया, बहुत अमीर अरबपति आदमी है। सोचो, दिल्ली सरकार के सरकारी स्कूल के रिक्शे वाले के बच्चे, प्लम्बर के बच्चे, एक अरबपति, 11वीं 12वीं के बच्चे अरबपति के सामने प्रेजेंटेशन कर रहे हैं अंग्रेजी में, सोच सकते हैं आप। और उनके सामने प्रेजेंटेशन किया, उस आदमी ने 19,00,000 रुपए इन्वेस्ट किए इनकी टीम के अंदर। 19,00,000 रुपए दे के गया वो कि मैं आपके अंदर इन्वेस्ट करता हूं, ये मेरी इक्विटी है, शेयर है ये मेरे, 19,00,000 रुपए के। अब ये जितने बच्चे 12वीं क्लास से निकलेंगे, कॉलेज में जाएंगे, एक भी बच्चा नौकरी मांगने वाला नहीं बनेगा, नौकरी देने वाला बनेगा। ये बदलाव करने हमारे बच्चे निकलते हैं कॉलेज से, स्कूल से, क्या हम उनको देशभक्ति सिखाते हैं स्कूलों के अंदर? नहीं सिखाते। क्या हम उन्हें अच्छा इंसान बनना सिखाते हैं स्कूलों में? नहीं सिखाते। ये अब हमने दिल्ली सरकार के स्कूलों में सिखाना चालू किया है, हैप्पीनेस क्लासेस चालू किए हैं, देशभक्ति क्लासेस चालू किए हैं, बिजनेस क्लासेस चालू किए हैं। ये पूरा कंटेंट बदल रहे हैं हम एजुकेशन के, बच्चों को सिखाया क्या जाना चाहिए। रटते रहते हैं, और इतनी टेंशन होती है बच्चों को। एक 10वीं क्लास का बच्चा मुझे मिला, अब तो 12वीं पास कर गया, कहता सर जब मैं 10वीं क्लास में था मुझे बड़ी टेंशन रहती थी, मेरे नंबर बड़े खराब आते थे, मुझे लगता था यार मेरे को नौकरी नहीं मिलेगी, बड़ा हो गया मैं बड़ी मुश्किल से पास होता था। कहते ये आपके 11वीं 12वीं क्लास में जब मैंने ये बिजनेस क्लासेस शुरू की, मेरी सारी टेंशन खत्म हो गई। मुझे लगा नंबर जो मर्जी आए, धंधा तो कर ही लूंगा मैं अपना बड़ा होके। तो एनसीईआरटी की बुक्स नहीं सर, पूरा कंटेंट बदलने की जरूरत है। ये सारा अंग्रेजों का शिक्षा का सिस्टम खत्म करके इस देश के अंदर एक भारतीय सिस्टम चालू करने की जरूरत है। शिक्षा का एक भारतीय सिस्टम होना चाहिए।
एक में किसी ने पूछा कि सरकारी स्कूलों की हालत बहुत ख़राब है, जबकि सरकार पता नहीं 30,000-34,000 करोड़ रुपया खर्च करती है। सर वो पैसा सारा कहाँ जाता है ये मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है, ईमानदार सरकार लेके आइए, ये सारा पैसा आपके बच्चों के ऊपर खर्च होना चालू होगा। किसी ने कहा कि फीस बहुत ज़्यादा है, फीस कंट्रोल करेंगे। सर आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, दिल्ली में किया है, दिल्ली में किसी से भी फ़ोन करके पूछ लीजिए आप, दिल्ली में सब प्राइवेट स्कूलों की फ़ीस कंट्रोल की है, यहाँ पे भी किसी को फीस नहीं बढ़ाने देंगे नाजायज तरीके से। वडोदरा में डीओ नहीं है कई दिनों से, वडोदरा नहीं पूरे गुजरात के अंदर डीओ बनाएंगे, अच्छे से सारे ऑफिसर्स की नियुक्ति करेंगे, चिंता मत कीजिए। कॉमन एडमिशन कमिटी 12वीं क्लास के बाद, ये पूरा सिस्टम मुझे समझ नहीं आया, अभी ईशुदान भाई समझा तो रहे थे, गोपाल जी समझा रहे थे, ये मैं पूरा सिस्टम समझ के, लेकिन आपके साथ बैठ के जो भी इसको ठीक करने की ज़रूरत है इसको ठीक करेंगे। हमारे बच्चे दूसरे देशों में क्यों जाते हैं, बिल्कुल सही प्रश्न है। 75 साल हो गए आज़ाद हुए भारत को, 75 साल कम नहीं होते। हमारे देश में दुनिया के बेस्ट इंजीनियर हैं, बेस्ट डॉक्टर हैं, बेस्ट, फिर भी हमारा देश पीछे रह गया। आज हमारे बच्चे बताओ मेडिकल के लिए यूक्रेन जाते हैं पढ़ाई करने के लिए, शर्म की बात है। हमारा देश वो देश है जहां नालंदा विश्वविद्यालय, प्राचीन भारत में नालंदा विश्व, पूरी दुनिया से बच्चे आया करते थे, आज हमारे देश को क्या हो गया, आज हमारे बच्चे बाहर जा रहे हैं। हमें ऐसा देश तैयार करना है कि पूरी दुनिया से बच्चे यहां पढ़ने के लिए आए, ना कि हमारे बच्चे वहां पढ़ने के लिए जाएं। किसी ने कहा कि ट्रैफिक सेंस वगैरह भी सिखाना चाहिए, ये सब सिखा हम दिल्ली में शुरू कर दिया है सर, हमने जो हैप्पीनेस क्लासेस हम करते हैं उसमें बच्चों को मॉरल वैल्यू सिखाते हैं, सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी सिखाते हैं, ट्रैफिक सेंस सिखाते हैं। योगा के बारे में किसी ने बात की, दिल्ली में हमने ये जो मेरे ऊपर आरोप लगाते हैं केजरीवाल सब कुछ फ्री करता है, फ्री करता है, जनता के भले के लिए करता हूं, बताओ मैं कौन सा घर ले जाता हूं अपने पैसे। दिल्ली में हमने योगा की क्लासेस फ्री कर दी हैं, दिल्ली के हर पार्क में रोज सुबह और शाम को योगा की क्लासेस होती हैं, फ्री में होती हैं। हमने दिल्ली के योगा को टीचर्स को, खूब सारे योगा टीचर्स तैयार किए हमने, और वो योगा टीचर्स आते हैं, कोई भी व्यक्ति आके योगा में फ्री क्लासेस अटेंड कर सकता है, सीख सकता है, रोज योगा कर सकता है। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बताइए, फ्री योगा कराने की क्या गलत बात है। तो यहाँ पे भी योगा को बढ़ावा देंगे, गुजरात में भी देंगे। एक बहन ने कहा कि हम कूड़ा बीनने वाले बच्चों को पढ़ाते हैं, हमारी तनख्वाह भी कम है हमारा सा। बहन मैं आपको एक गारंटी दे के जा रहा हूँ कि कूड़ा बीनने वाले बच्चे और आप दोनों को हम मेन स्कूलों के अंदर लेके आएंगे। अब कूड़ा बीनने वाले बच्चों को पार्ट टाइम एजुकेशन नहीं मिलेगी, आपको जान के एक ताज्जुब होगा। दिल्ली के अंदर हम एक स्पेशल स्कूल बना रहे हैं, आपने ट्रैफिक लाइट पे देखा होगा जब आप गाड़ी रोकते हो और शीशा कोई आता है एक बच्चा और टक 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 करता है, शीशा नीचे करते हो एक भीख मांगने वाला बच्चा होता है। ये जितने बच्चे होते हैं इनमें से बहुत सारे बच्चे स्मैक लेते हैं रात को, इनमें से बहुत सारे बच्चे गलत हरकतों में पड़ते हैं, इनके ऊपर कई सारी कोशिशें की गई लेकिन ये बच्चे मेन स्ट्रीम में नहीं आ पाए। इनके लिए एक शानदार रेजिडेंशियल स्कूल दिल्ली के अंदर बना रहे हैं जिसमें केवल और केवल इस तरह से सड़कों के ऊपर भीख मांगने वाले बच्चों को एडमिशन दिया जाएगा और उन्हें इस देश के लिए मेन स्ट्रीम में लाने की कोशिश की है। तो बहन को मैं कहना चाहता हूं आपको मेन टीचर बनाएंगे, स्कूलों के अंदर मेन टीचर बनाएंगे, बहुत टीचरों की कमी है। मैं गुजरात का सारा डेटा स्टडी कर रहा था, कई कई हजार टीचरों की नियुक्ति करनी पड़ेगी, बहुत कमी है। आपको भी टीचर बनाएंगे और उन बच्चों को स्कूल में लेके आएंगे, उनको पार्ट टाइम एजुकेशन अब नहीं मिलेगी। ये सारे मैं बताइए अभी तक मैंने कोई राजनीति की बात करी, आपके बच्चों की, आपके बच्चों के भविष्य की बात करी मैंने, गुजरात के बच्चों के भविष्य की, देश के बच्चों के भविष्य की बात करी, मैं कौन सी गलत बात कर रहा हूं? और ये सारे मेरे पीछे पड़े हुए हैं। कल कोई नेता कह रहा था केजरीवाल कमीना है, केजरीवाल झूठा है, केजरीवाल फलाना, ये सारे इकट्ठे हो गए मेरे खिलाफ, सारी पार्टियों वाले एक ही भाषा, कांग्रेस वाले भी बीजेपी वाले सारे कह रहे हैं केजरीवाल फलाना है, केजरीवाल ढिमका है, केजरीवाल, मैं कह रहा हूं मैं आपके बच्चों के अच्छे स्कूल बना दूंगा, ये कहते हैं केजरीवाल ये है केजरीवाल।
ये लोग नहीं चाहते कि हमारे देश में अच्छी शिक्षा आए। इन्होंने 70 साल से यही राजनीति करी है, जनता को अनपढ़ रखो, जनता को गरीब रखो, ताकि वो इनका वोट बैंक बनी रहे। इसे खत्म करना है। मुझे वोट बैंक नहीं चाहिए, मुझे शिक्षित भारत चाहिए। मुझे वोट बैंक नहीं चाहिए, मुझे एक समृद्ध भारत चाहिए, शक्तिशाली भारत चाहिए। उसके लिए मैं काम कर रहा हूं। ये सारे मेरे पीछे इकट्ठे, सारे हाथ धो के मेरे पीछे पड़े हैं ये सारे, पर मुझे कोई परवाह नहीं है। दोस्तों, अंत में मैं एक ही बात कहना चाहता हूं, आम आदमी पार्टी को लाओगे, आपके बच्चों का भविष्य बनेगा, हम आपके बच्चों के लिए स्कूल बनाएंगे। इनको वोट दोगे तो यही गुंडागर्दी चलती रहेगी, यही गंदी राजनीति चलती रहेगी, यही भ्रष्टाचार चलता रहेगा। हम लोग आम लोग हैं, आप ही की तरह हैं। 10 साल पहले तक इस देश में कोई नहीं जानता था कि केजरीवाल कौन है। एक आम सा आदमी मैं भी आम जिंदगी जी रहा था, लेकिन चूंकि सब कुछ गड़बड़ था, किसी हम अच्छे लोग नहीं आएंगे राजनीति में तो राजनीति कैसे ठीक होगी, इसलिए हम आए थे। अन्ना जी कहते थे, मुझे याद है, अन्ना जी कहते थे केजरीवाल जी, अरविंद, ये कीचड़ है राजनीति। मैंने कहा, अन्ना जी, कीचड़ में खुद ही उतरना पड़ेगा और खुद ही झाड़ू से इसकी सफाई करनी पड़ेगी। सो आप सब लोगों से निवेदन है, हमारे पास पैसा नहीं है चुनाव लड़ने के लिए। ये लोग ईडी में, सीबीआई में रोज बुला बुला के, तुम्हारा पैसा कहाँ है? हमारा पैसा नवनीत काका है। और जब तक नवनीत काका जैसे लोग इस देश के अंदर है, तब तक ईमानदारी को इस देश से कोई नहीं हटा सकता। दोस्तों, भारत माता की जय।